ताई में बढ़िया ताई क्या में दिक्कत थी? मेरा कमर में दर्द। कमर में दिक्कत आ या बेबे का कमर में दिक्कत थी बेगो बढ़िया था बेबे आई है पहली बार बेबे आई है। इसे इतनी कई बाण परेशान है जैसे सर्वाइकल हो गया, माइग्रेन, मुड्या में साइटिका, जोड़ों का कोई भी दर्द होवे तो अपनी बाण पर संपर्क कर लो। मेरा नाम सुषमा आशा, गाँव अंबरसर, डिस्ट्रिक्ट जींद, तहसील मनवाना, बेलरखा और जाना के बीच में अपना गाँव पड़ा है। जिस भी बाण में जरूरत हो तो अपनी बाण तक संपर्क कर लियो और अपना यूट्यूब चैनल न सब्सक्राइब कर दियो। वे अपनी ID लाइन सुषमा 530 और इस फोटो में आप वीडियो आ डाला वे मकान की वीडियो, जिस भी बार में जरूरत हो नहीं तो मकान की वीडियो देख लियो। अगर समझ में ना आवा तो वे संपर्क कर लियो। राम राम।